वेलकम बैक टू माय न्यू गेमिंग वीडियो। तो आज मैं खेल रहा हूँ मेरे भाई के साथ मंथन दादा और भाऊदा। तो ये मेरी दूसरी वीडियो है। डायरेक्ट इरेंगल रैंकेड खेलेंगे, देखते हैं कैसे गेम जाता है। तो कहाँ उतरा रहे भाई ये लोग? शायद से इसके ऊपर जाना है। क्या पता हमारे क्यों, क्या हम तो उतरेंगे और मर जाएंगे। यहाँ पे जाना होगा। स्टे अलर्ट यो। ओए, अरे अरे काय पागल है, उतरते साथ ही मार दिया यार। गद्दारी हो रही है मेरे साथ तो। मार डाला। और गाइज मैं ना आज वीडियो में मराठी भी बोलूँगा, पर इतने भी नहीं। ओके ओके कैसे करते हैं, भूल गया मैं। ओके ओके ओके। हाँ। सो गाइस हम यहाँ उतरे। साला उतरता उतरता ही मार दिया बे। मजाक चल रहा है क्या? उतरते उतरी पेटी सीधा। ए फायरिंग हो रही, फायरिंग हो रही। फ्री किल फ्री किल फ्री किल उठाएंगे हम भी। माँ कसम। दो बंदा है गाइस। ऊपर ऊपर, अरे ऊपर कहाँ से जाऊँ? हाँ ये रही सीढ़ी। यस। इस फायरिंग हो रही, हम भी जाएंगे हम भी जाएंगे जाएंगे जाएंगे। और गाइस मेरा नाम तिंगे तिंगे। कौन उतरा है रे? अच्छा अपनी पूरी स्क्वाड आ गई। बंदे को भर दो। गाइस 3x का क्या? अच्छा ऊपर ऊपर, अच्छा उधर जाना है क्या? स्टेप आउट आ रहा, स्टेप आउट आ रहा है। स्टेप आउट ये तो है मला मला। बंदा किधर है बे? काहीच बंदा नाही भेटत आहे मला। माँ कसम कहाँ से पड़ रही है? वाह, मार भी दिया अबे। क्या बोलूं भाई, मार्क भी नहीं करते। फ्री किल फ्री किल फ्री का किल।
पिकअप ले लिया ना गाइज मैंने तो खूप मोठा पिकअप मारला मी तर. हैवी ड्रायव्हर आहे गाईज आपण. भरेंगे एक एक को ऐसे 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 गायरो लेके भर देंगे. वो रहा. कौन है उधर? ओके ओके. मेरे को लगा कि वो उतर रहा है. चलो चले गाइस. 4 नंबर नॉकडाउन हो चुका है. मर गया मतलब. हाँ बाबा तुला रिवाइव करता है रुक जा. 4 नंबर किधर मरा था? Get in the car. हम्म. क्या चल रहा है गाइस मुझे पता ही नहीं चल रहा है. शपथ. उसको कैसे पड़ी? क्या ही रिवाइव कर देता उसको. अबे इसमें तो एमओ ही नहीं है. इससे अच्छा यही उठा लेता हूँ. अरे बस लवकर. अरे काय यार. ए, क्या लैग खा रहा है बे. हैवी ड्राइवर निकला ये तो.
ओके ओके कहाँ से बोलूँ? ओके ओके। अरे यार गाइस, केले नहीं मिल रहे, लोग ही मार दे रहे। अरे ओके ओके करके परेशान कर दिया बे। गेट इन द कार। पेटी लूटने का ही बेटे। ए वो आज बंदे। अरे क्या फेंक दिया? गाइस कुछ भी फेंक दे तो। हाँ, ऑन माय वे।
डालते यार, बंदे कहाँ से, कुछ दिख रहे ही नहीं है मेरे को तो, सच्ची में। ए काय? अरे फ्लेयर गन घे ना, फ्लेयर गन। अरे यार गाइस, मेरा तो माइक ही नहीं बंद, मेरे तो माइक ही बंद है और मैं क्या बोल रहा हूँ।
गाइस एक ही बंदा बाकी है, एक ही बंदा बाकी है, पर चिकन मारना ही है हम लोग को, कैसे भी करके चिकन डिनर मारना ही है। मजा आएगा ना बेड़ो, मजा आएगा गाइस। यस गाइस, चिकन डिनर हो गया, यस यस। गाइस चिकन डिनर हो गया, मजा आएगा भाई। चिकन चिकन विनर विनर ही, मार दिया मार दिया, दूसरी वीडियो में चिकन डिनर मार दिया। मजा आएगा ना बिड़ू, मजा आएगा इसी गेम में, मजा आया, जो भी बोलो ये गेम में मजा ही आया। तो अभी मैं वीडियो एंड कर रहा हूँ। क्या मिला? तो गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच वॉचिंग, बाय।